चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने गले और छाती के बलगम से, यानी आपके गले और छाती में बलगम जमा हुआ महसूस होता है? तो दोस्तों, इससे छुटकारा पाने के लिए मैं आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताऊंगी जिससे कि आपका सारा बलगम पिघल के बाहर निकल जाएगा। और दोस्तों, आज का जो ये नुस्खा है ये उन लोगों के लिए भी है जो दमा के पेशेंट हैं, यानी कि अस्थमा के पेशेंट हैं और उनको भी कफ की शिकायत रहती है। जैसा कि आप जानते हैं, सर्दियों का मौसम चल रहा है और अगर आपको कफ की प्रॉब्लम है, बार बार आप खांसते हैं, कफ निकलता है, तो सबसे पहला तो मैं आपको बताऊंगी कि सबसे पहले अगर खांसते हैं और कफ निकल रहा है तो कभी भी उसको आप अंदर ना निकलें। पहली बात तो उसको बाहर थूक दें कफ को। कफ हमेशा, जब कभी मुंह में आपको ऐसा लगे कफ आया है, उसको तुरंत थूकें, अंदर ना निकलें। और अगर कभी आपको ऐसा लगे नाक भरी हुई है तो उसको भी, उसका जो बलगम है उसको भी आप छिड़क दें, यानी कि अंदर ना निकलें कुल मिला के। अब चलिए, जो आपके फेफड़ों में, जो छाती में जो आपके बलगम जमा है उसके लिए हम क्या लेंगे, ये दालचीनी की लकड़ी। और आपको मार्केट में आराम से मिल जाएगी, आपको लकड़ी भी मिल जाएगी और आपको पाउडर भी मिल जाएगा। पर मैं यही बोलूँगी, आप लकड़ी लेकर के आइए और घर में ही शुद्ध पाउडर को बनाइए, तो वो आपको जल्दी से जल्दी फ़ायदा करेगा। तो आप क्या करें, इस टाइप से दालचीनी की लकड़ी लें और इसका बना लें पाउडर। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा यहाँ पे पाउडर ले लिया है, यानी यहाँ पे करीबन मैंने 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर ले लिया है। ये देखिए, मैं आपको नाप के भी दिखा रही हूँ। इस टाइप से आप 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर ले लें। और अब इसमें हमें दूसरी सामग्री मिलानी है, शहद। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं शहद मिला दूंगी इसमें। शहद हमें करीबन इसमें डालना है 1 चम्मच। अगर 1 चम्मच से आपका ये पेस्ट तैयार हो जाए तो ठीक है, अगर आपको कम लगे तो इसमें थोड़ा सा और ऐड कर लेना शहद को। तो चलिए, यहाँ पे मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। दोस्तों, इस नुस्खे को आप आजमा कर देखना, आप देखेंगे कि इस नुस्खे को जब आप यूज करेंगे तो आप खुद ही देखना कि आपका जो छाती का बलगम है वो पिघल के बाहर निकलने लगेगा। कितना भी पुराना बलगम हो जमा हुआ, वो सब निकल जाएगा इस नुस्खे से। अब इसमें हम एक चीज़ और डालेंगे, एक सामग्री और डालेंगे दोस्तों। इसमें हमें डालना है काला नमक, यानी कि ब्लैक सॉल्ट। ब्लैक सॉल्ट हमें बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, यानी कि चने के दाने के बराबर। आप इतना इसमें काला नमक डाल करके इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें। अब ये आपकी होम रेमेडी बन करके तैयार हो चुकी है, यानी कि बलगम को ये जड़ से ख़त्म कर देगा। अब दोस्तों, आप इसका सेवन कब करेंगे? इसका सेवन आपको करना है नाश्ते के बाद, सुबह नाश्ते के बाद और शाम को सोने से पहले। आपको इसका सेवन करना है, सुबह शाम दोनों टाइम। आप इसका सेवन करिए, आप खुद देखेंगे कि आपको इससे कितना फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों, जब आप इसका सेवन करेंगे तो आधे घंटे तक कुछ ना लें, यानी कि कुछ भी नहीं। अगर आपको लेना है तो मात्र आप गुनगुना पानी पी सकते हैं, गुनगुना पानी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठंडा पानी नहीं पीना है, गुनगुना पानी। और ठंडी चीज़ों से बचें, ठंडी चीज़ों को आपको परहेज़ करना है। जैसे चावल वगैरह नहीं खाने हैं आपको, और जैसे बर्फ़ वगैरह की, आइसक्रीम वगैरह नहीं खानी है। तो इस वजह से आपको ठंडी चीज़ों का इसमें परहेज़ करना है। अब आप किसी बच्चे को दे रहे हैं, छोटे बच्चे को, तो आप इस तरीके से बस उंगली से चटा दीजिए उसको, बस केवल उंगली से आप सुबह शाम चटाएं दोनों टाइम, तो इसी से उसको फ़ायदा मिलेगा। अब अगर किसी बड़े को दे रहे हैं तो आप इस टाइप से, जितना मैंने 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर लिया था, इसको आपको पूरा देना है। यानी 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर सुबह नाश्ते के बाद और रात में सोने से पहले 1 चम्मच दालचीनी का पाउडर शहद मिक्स करके दे दीजिए। आप खुद देखेंगे आपको पहली खुराक से ही आराम मिलेगा। पहली खुराक से ही आपका जो बलगम है वो पिघलने लगेगा और निकलने लगेगा। बस आपको इतना करना, अगर आपको खांसी आए तो आप बलगम को बाहर ही थूकना, अंदर मत निकलना। आप देखेंगे आपको इस रेमेडी से पूरा आराम मिलेगा। और हाँ, इसका सेवन करना कैसे है, जैसे कि कोई अगर दमा या अस्थमा वाला मरीज इसको ले रहा है तो उनको 1 महीने तक इसका सेवन करना है, यानी 30 दिन तक। और जो कफ के मरीज हैं, यानी कि जो जुकाम की वजह से कफ जमा हो गया है, तो उनको लेना है मात्र 8 दिन, तो उनका कफ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा।
वैसे तो आपको 4 दिन में ही आराम मिल जाएगा, लेकिन 8 दिन मैंने इसलिए बोला है कि इससे आपको जो कफ होगा ना, कफ का पूरा जड़ खत्म हो जाएगा, कफ बनना ही बंद हो जाएगा, इसलिए मैंने 8 दिन बोला है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।